क्या आपने कभी सोचा है कि ट्रक के पीछे हमेशा हॉर्न प्लीज ही क्यों लिखा होता है? तो इसकी शुरुआत हुई थी 1970 से लेकर 90 के बीच। उस टाइम पे ट्रक्स के साइड मिरर छोटे होते थे और टेक्नोलॉजी बहुत कम थी। पीछे से आने वाली गाड़ी कभी दिखाई नहीं देती थी और पता तभी चलता था जब कोई दबाए हॉर्न, इसलिए पीछे लिख देते थे हॉर्न प्लीज। और ये आज भी क्यों लिखा होता है जबकि बड़े मिरर और टेक्नोलॉजी बहुत बढ़ चुकी है? तो इसका सबसे बड़ा कारण है आदत। हम हिंदुस्तानियों की आदत है कि पुरानी चीजों को फॉलो करना, कि लिखा है तो आएगा जरूर, मतलब तुम मुझे हॉर्न दो मैं तुम्हें साइड दूंगा। ऐसी ही वीडियो के लिए करें सब्सक्राइब।